ऑन एन एवरेज एक इंसान को नहाने के लिए इतना लीटर पानी लगता है फॉर अ बाइक, फॉर अ कार, और सेम कार अगर आप कोई कार वॉशिंग जगह पे लेके जाते तो इतना। इन कंपैरिजन वॉशिंग की प्रोफेशनल डोर स्टेप सर्विसेज के लिए बस इतना पानी लगता है, और हमारे पैकेज स्टार्ट हो रहे बस ₹149 से। सो आप सिर्फ पानी ही नहीं बचा रहे, अब आपके पैसे भी बचा रहे। हमारे प्रोफेशनल वॉशर्स आपके घर आके आपकी गाड़ी बस इतने लीटर पानी में साफ करके जाते हैं, leaving it with the same shine that you'll get in a professional car detailing studio. Now available in Pune. Go to link in bio and order now.